अपनी मनपसंद मूवीज देखने के लिए सब्सक्राइब करें अल्ट्रा फिल्मी को और बेल आइकन को दबाएं। And Jason, this was my office. You know, all these walls were decorated with my pictures, my photographs. The photograph of when I became Miss Chandigarh. Chief Minister congratulated me. So many awards, mementos. And what not? Jason, Glamorina has been happening in this city for the last 25 years. It is the most prestigious beauty pageant in Northern India. Fashion choreographers from all over the country, grooming gurus. They all come and participate in this contest with the 10 top models. Except last year. My models had won Glamorina 5 years in a row. It's a big thing. I had everything. Brands, corporate assignments. Everything. I had it all. I was just like a queen. But what actually happened to the queen that she lost everything in just one go? Why? Ryan Mirchandani. Hi, Tanya. He is one of the most successful entrepreneurs.
Huge. And also one of my contemporaries from 1995. He suddenly came into the city. And took part in this contest just to let me down. He bribed everyone. Sorry to just go correct, Luca. He bought over everything and made this game extremely unfair. But what made him to do so? He was an ordinary man, middle class, from a different background. He took part in Mr. Chandigarh contest. Ryan proposed love to me, but I didn't. Will you marry me? I'm in love with you. Ryan, first of all, let me fall in love with you. Come on, Tanya, are you making a joke out of me? Come on, main nahi. Tum apne aap ko mazak bana rahe ho, Mr. Chandigarh. Tum dekh lena. Main wo Mr. Chandigarh ka title kisi bhi hal mein jeet kar rahunga. Tumhe paane ke liye. You just wait and see. Yeah. Wow. Tab to main isi cafe mein aake bolungi, kneel down hoke. Hey, Mr. Chandigarh. Will you please marry me? Really? And I will say I will. Actually, I was waiting for him to win Mr. Chandigarh. But he lost. And I chose to be with the winner, Aditya Srivastav. Aditya and I were launched in a Hindi feature film as hero-heroine by a reputed production company of Mumbai. And while shooting with him, I don't know exactly when I fell deeply in love with him. में धड़कन की तरह यारा मैं
जिंदगी में थी जो कमी, तुम जो मिले पूरी हुई, खुद से ही थी दूरी मेरी, ये दास्तां थी अनकही। तेरे लिए जिंदा रहूं, मैं तेरे ही लिए मर लूं, दुआओं में तुझे पढ़ लूं, निगाहों में तुझे भर लूं। Out with my girlfriend, you bastard! What the fuck is this? Rayon, she's now my girl, buddy. No more yours. Fuck off! Aditya, stop all this. You just see what I do to you. तुम्हारे खूबसूरत चेहरे को काला कर दूँगा मैं। मैं तुम्हें छोडूंगा नहीं। I will smudge black on your face, you bitch. Just get out from here, you loser. Get out. Fuck her. Who do you think you are? लूजर मदर चोद, और एक सेकंड यहां खड़ा रहना तो तेरा सर फोड़ दूंगा। कम ऑन, चीयर अप तानिया। हार्टब्रेक इज अ गिफ्ट, बट सेल्फ पिटी इज अ पॉइजन। एंड दैट्स व्हाई आई एम बैक, जेसन। आई एम बैक जस्ट बिकॉज ऑफ यू, बिकॉज यू वेर विथ मी इन लंदन। यू टुक एल्कोहल आउट ऑफ माई सिस्टम। For the last 2 months, you gave me so much of confidence, and you convinced me, and you just convinced me to strike back again. You know, Jason, my main model, Janvi, she was the source of my confidence. Everybody was so confident about her. She attracted everyone. Everybody was inquiring about her. Media was talking about her. And this office was completely buzzing with activities. तानिया जी, सब लोग कह रहे हैं आपके मॉडल जानवी ग्लैमर इंडिया में जीतने के लिए सबसे काबिल उम्मीदवार है। क्या कहना चाहेंगी आप? A gala party along with 3 years contract between you and our company for Janvi as a face of our beauty product. लेकिन आपको नहीं लगता कि आपके ग्रुप के जानवी में कुछ खास है? वो जीतेगी तानिया, उसकी बराबरी में कोई नहीं। And then Ryan and I were announced as finalists. And then he started his game. He called me to his hotel room. Hi, Tanya. Congratulations, Ryan. तुम final तक पहुंच गए. Yeah, congratulations to you too. अरे तुम आओ ना यार, celebrate करते हैं. वैसे भी इन 18 सालों में तुम्हारे साथ कुछ celebrate करने का मौका नहीं मिला. Come over to my hotel room. No, Ryan. I think it's too late. Don't worry, Tanya. फिकर मत करो, कल न्यूज़पेपर्स में हमारे बारे में कोई गॉसिप नहीं छपेगी। Come on, come over. वैसे भी तुम्हारे साथ कुछ बिजनेस डील्स के बारे में बातचीत करनी है। Okay, let me see. Maybe half an hour. आज 18 साल के बाद तुम्हारे साथ सेलिब्रेट करने का मौका मिला है तानिया। Cheers to our reunion. As rivals? No, as competitors. Mm-hmm. Competitors is a better word, yes. Whatever. आज भी मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि तुम वापस कैसे आ गए मॉडलिंग की दुनिया में। Passion, Tanya. Passion. Ultimate passion. उस वक्त जब मैं अपनी कड़ी मेहनत के बावजूद मिस्टर चंडीगढ़ नहीं बन सका, तो
तुमने भी मेरे प्यार के इजहार को ठुकरा दिया। एंड यू स्टार्टेड मेकिंग आउट विद दैट आदित्य श्रीवास्तव। मैंने अपना बिजनेस शुरू किया और देखो आज मैं कहां पहुंच गया हूं। आई एम वन ऑफ द मोस्ट सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स ऑफ दिस कंट्री, ओनर ऑफ अ कॉन्ग्लोमरेट, एंड आई एम श्योर कि आज मेरा प्रपोजल एक्सेप्ट करने में तुम्हें कोई दिक्कत नहीं होगी। सॉरी रायन, यू नो व्हाट, यू आर अ बॉर्न लूजर। आज भी तुम मुझे अगर प्रपोज करते तो मेरा जवाब ना ही होता, जस्ट अ बिग नो, क्योंकि जानते हो आई जस्ट कैन नॉट एक्सेप्ट यू फ्रॉम माई हार्ट। हार्ट दिल माफ कीजिए तान्या जी, लेकिन जिंदगी के झटके खा खा कर हम भी थोड़ा समझदार हो गए हैं। दिल के मशवरों पे इतनी आसानी से भरोसा नहीं किया करते। खैर छोड़िए, दिल नहीं तो डील सही। तुम मेरे साथ एक रात बिता लो और मैं ये कॉम्पिटिशन हारने को तैयार हूं। Shame on you. You can't even propose a woman properly. कोई बात नहीं, अगर मेरी जुबान गंदी लग रही है तो कोई बात नहीं, मेरे पैसे की जुबान तुम्हें बहुत मीठी लगेगी। तो बताओ एक रात का कितना लोगी? कितना लोगी एक रात का? Ryan, you're very lucky that I'm not slapping you. जानती हो तुम्हारी खुशबू मुझे आज भी बहुत अच्छी लगती है। I love your smell. I really love your smell. You're such a kinky mind. Yeah. Instead of slapping him, I insulted him very differently. I went to his washroom. You don't know how many wet dreams you have given me. Yes. तुम्हें मेरी खुशबू बहुत अच्छी लगती है ना? Oh yes, yes. I really like your smell. Just take this and keep sniffing. You whore! How dare you do this to me? तुम समझती क्या हो अपने आपको? What happened to Janvi? I don't know. Janvi was also bought over by Ryan. I found out from a source that Janvi was also found talking with Ryan in her car. Just before the night of glamour. You know my dressman Nandu? He was caught red-handed in Ryan's room. I was so tensed. Janvi! Janvi! Arre, what did you do to Janvi? What did you do with her? Just tell me! But, security! Security! What did you do? Just don't shout! Nandu Dada, aap yahan kya kar rahe hain? So now, what would be your first move? I really don't know, Jason. I don't have any models, no money. I don't know what to do. Madam, घर में काम करने वाले के लिए बोले थे, वो लेके आया हूँ। ठीक है, अंदर आओ।
नाम क्या है तुम्हारा? जी मीरा। देखो घर का काम कर लोगी ना, बर्तन धोना, कपड़े धोना, घर का सफाई करना, हो जाएगा? जी सब कर लूंगी। कितने पैसे लोगी? हाँ 3 काम का 3000 लूंगी मैडम। हर सुबह 8 बजे आना होगा। 8 बजे? ठीक है मैडम जी, आ जाऊंगी। Tanya, I have an idea. Tanya, we can do something unique. Why don't we take girls like these? Girls who are underprivileged. We can groom them to walk the ramp. What do you think? Jason, it's a brilliant idea. Wonderful. It will create storm in the glamour industry. Exactly. Thank you so much. सुनो, अगर मैं तुमको सिखाऊंगी मॉडलिंग, कैसे मॉडल बनते हैं, तो तुम मॉडलिंग करोगी? मॉडलिंग? ना बाबा ना, मैं नहीं करूंगी। क्यों नहीं करोगी? मैं सिखाऊंगी तुम्हें बात करने का अंदाज, उठना बैठना चलना, सब कुछ सिखाऊंगी मैं तुम्हें। सुनो, तुम्हें एक टॉप क्लास मॉडल बनाऊंगी मैं, जस्ट टॉप क्लास। थैंक यू जेसन, थैंक यू सो मच। दिस आइडिया इज जस्ट यूनिक। प्रिसाइसली, लेट्स डू समथिंग इंटरेस्टिंग, समथिंग एक्स्ट्राऑर्डिनरी। राइट जेसन, दैट इज आवर मूवमेंट, सिंपल नारी to extraordinary. पूरी मॉडलिंग इंडस्ट्री कहती है कि लगातार पूरे 5 साल ग्लैमरीना जीतने के बाद पिछले साल की हार आप बर्दाश्त नहीं कर पाए, तो आप डिप्रेशन में चले गई थी। जिंदगी की तो यही रीत है, हार के बाद ही जीत है। इस बार मैं ग्लैमरीना में कुछ अलग तरीके से पार्टिसिपेट करूंगी। वैसे मेरे ग्रुप में कोई रेडीमेड मॉडल्स नहीं होंगे। मैं इस बार मेरे मॉडल्स को किसी के घर से, सड़क से, कॉफी शॉप से, मॉल से, रेस्टोरेंट से या इश्तिहार के जरिए चुनूंगी। अगले 6 महीने में मैं 10 आम लड़कियों को ग्रूम करूंगी और उन्हें मॉडल बनाऊंगी। इसलिए इंडिया की हर आम लड़कियों को मैं इनवाइट करती हूं। अगर उनकी आंखों में मॉडल बनने का ख्वाब है तो मुझे जरूर संपर्क करें मेरे वेबसाइट के जरिए, और ये 10 चुनी हुई लड़कियां ग्लैमरीना में पार्टिसिपेट करेंगी। हमारे देश की लड़कियों में टैलेंट की कमी नहीं है, वो हर दिन ब्यूटी पार्लर नहीं जाती होंगी, लेकिन उनकी सुंदरता में कोई कमी नहीं है। हमारी लड़कियां कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ाई नहीं करती होंगी, लेकिन उनकी बोली में मिठास की कमी नहीं होती। आम लड़कियां जब कलश में पानी भर के हमारे कच्ची सड़कों से गुजरती हैं, तो उनकी चाल किसी भी कैटवॉक को मात दे सकती है। तो फिर वही लोग क्यों पार्टिसिपेट करें जो कि एफ्लुएंट फैमिली से हो, अच्छे बैकग्राउंड से हो, कॉन्वेंट एजुकेटेड हो? क्यों? ब्यूटी पार्लर के नकली परत के पीछे जिनके असली चेहरा नजर ही नहीं आता हो, क्यों? इसीलिए हमने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी के वेबसाइट में इश्तिहार दी है, वहां पे एनरोलमेंट फॉर्म मिल जाएगा। इस देश की हर लड़की जिसकी उम्र 18 से 24 तक हो, वो इस एनरोलमेंट फॉर्म के जरिए हमारे इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर सकती हैं। बुलशिट, आई थिंक तान्या हैज गॉन बॉन्कर्स यार। नो शी इज नॉट, शी हैज प्लेड अ वेरी स्मार्ट मूव। अगले 2 महीनों की सारी मीडिया कवरेज उसने अपनी तरफ कर ली है। अगर आप बोले तो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाकर इसका काउंटर करें। नो दिवाकर, नॉट नाउ।
कोई भी स्टेप लेने से पहले हमें यह बात याद रखनी पड़ेगी कि देयर इज नो वे यू कैन स्टॉप अ डेस्परेट वुमन। और तान्या इस पर बहुत डेस्परेट बनकर आई है, इसलिए हमारा हर स्टेप इट विल हैव टू बी एक्सट्रीमली वेल कैलकुलेटेड एंड मेजर्ड। वी कांट अफोर्ड टू डू एनीथिंग इन हेस्ट। बट रायन, डू यू थिंक शी विल बी एबल टू achieve glamorina with these kind of girls? Come on, these are all just publicity gimmicks. Yeah, fine, whatever. But you have to acknowledge that she has made extremely intelligent moves. Competition jeete nahi jeete, public sympathy to jeeti chahiye. Is desh ki soch bahut ajeeb hai. यहाँ हर कैपिटलिस्ट को विलेन समझा जाता है और हर अंडर प्रिविलेज्ड को, हर गरीब को बेचारा समझा जाता है। लिसन, वो चैनल का चैनल हेड, क्या नाम है उसका, रणवीर सिंह, उसको फोन लगाओ। करने के लिए। जी, मैं परमजीत कौर फ्रॉम चंडीगढ़, डड्डो माजरा तो आई हूँ। मैंने आपका वो इंटरव्यू देखा था, आपको मॉडल्स की तलाश है ना? आपके घर में कौन कौन है? सब लोग है जी, मम्मी जी, पापा जी, दादा जी, दादी जी, फूफा जी, फूफी जी, ताया जी, ताई जी, हरिंदर पाजी, सुरिंदर पाजी, जसप्रीत दीदी, लवप्रीत भाभी, मनप्रीत भाभी, टोनी बबलू और मैं, हमारी ज्वाइंट फैमिली है। तुम मॉडल क्यों बनना चाहती हो? ओ जी, गर्ल इस तरह है, हमारे गांव में लोग डॉक्टर बन गए, इंजीनियर बन गए, बैरिस्टर, आईएएस ऑफिसर, आईपीएस ऑफिसर, और जी यहाँ तक कि क्रिमिनल भी बन गए, पर मॉडल कोई नहीं बना। तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं ही मॉडल बन जाऊँ। अगर तुम्हें मॉडल बनना है तो वो बिकिनी पहनना पड़ेगा। जी बिकिनी? अच्छी, मैं आसमान को छूना चाहती हूँ। मैं रणबीर कपूर से मिलना चाहती हूँ। मेरी उम्र सिर्फ 18 साल है। तो इस ब्यूटी पेजेंट में हिस्सा लेने के लिए आप किस हद तक जा सकती हैं? लिटरली एनीवेयर, कुछ भी, आई मीन कुछ भी, बेड टू बाथरूम टू बैंकॉक। तो आपने अभी तक क्या क्या किया है? कन्नू राधी मुझे फर्स्ट लॉन्च करना चाहते हैं, और आजकल तो दोनों में मुझे लेके झगड़े भी हो रहे हैं। फ्लॉसी, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, पिछले 3 सालों से तुम मुंबई में एक्ट्रेस बनने के लिए स्ट्रगल कर रही हो? यस मैम। तो सडनली तुम एक्टिंग छोड़ के मॉडल क्यों बनना चाहती हो? ज्यादातर लड़कियां तो मॉडलिंग छोड़ के एक्टिंग में आना चाहती है, और तुम एक्टिंग छोड़ के मॉडलिंग में आना चाहती हो? मैम, लाइफ में कुछ भी शॉर्टकट नहीं होता। झूठे वादे, झूठे सपने जिंदगी से बहुत कुछ छीन लेते हैं। एंड अबव ऑल, मुझे आपकी बातों में सच्चाई नजर आती है। बट यू नो इट माइट बी अ सेटबैक फॉर यू। मैडम, शेरनी भी छलांग लगाने से पहले 2 कदम पीछे जाती है। यू लुक हॉट, सो स्वीट ऑफ यू, यू स्टेयर,
Because you care. Facebook पे नए-नए friends बनाने अच्छे लगते हैं. I know everything of modeling. What is the difference between fashion and style? Fashion, वो थी जिसमें प्रियंका चोपड़ा ने काम किया था और मधुर भंडारकर की मूवी थी और स्टाइल वो थी जिसमें रिया सेन ने काम किया एन चंद्रा की मूवी थी. मास कम्युनिकेशन मैंने घर वालों की मर्जी से किया लेकिन मॉडलिंग मैं अपनी मर्जी से करना चाहती हूँ. रियली? यस. व्हाट मेड यू थिंक दैट यू कैन बिकम अ मॉडल? आई थिंक आई एम कट आउट फॉर इट. ओह. So which trailer cut you out? That same tailor who had cut you out to be a model, ma'am. Aranbir, bol. Yaar, just got the good news. Hamari bheji hui ladki Tanya ke group mein select ho gayi hai. Wow. That's not just good news, that's fantastic. Kaun hai wo ladki? Milwata hu bhai. अभी रखता हूँ. बहुत काम है यार. My ass is on fire. चल चल ठीक है रखता हूँ. Okay. परसों तक हमारा सिलेक्शन प्रोसेस कंप्लीट हो जाना चाहिए. Yeah, right. और पैसे की फिक्र मत करो. कितना भी पैसा खर्च हो, get the top models of the country. All right? Yeah, sure. Tanya should get none of them. Don't worry, Ryan. हो जाएगा. And now for the most important thing. हमारे 10 models finalize होते ही हम एक ramp show organize करेंगे. Just to display and introduce our models. जिसमें हम कुछ corporate bigwigs, fashion industry के लोग और हमारे business associates को invite करेंगे. But most importantly, हम तानिया को भी invite करेंगे. बस ये समझ लो कि ये इवेंट जो है वो खास तौर पर तानिया के लिए ऑर्गेनाइज किया जा रहा है. बट अचानक ऐसा क्यों? आई मीन तानिया को रोकने का सिर्फ एक ही तरीका है. कैसे भी करके उसका कॉन्फिडेंस ब्रेक करना होगा. उसे दिखाना होगा कि हमारे मॉडल्स की बराबरी में उसकी सड़क छाप लड़कियां खड़ी भी नहीं हो सकती. वी हैव टू ब्रेक अप कॉन्फिडेंस. तो ये था एपिसोड उस लड़की का जिसका असली नाम तो हम आपको नहीं बता सकते क्योंकि ये हमारे देश के कानून के खिलाफ है. लेकिन इस एपिसोड ने एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा कर दिया है. टेक्नोलॉजी जिस तरह से हमारी आगे बढ़ रही है, क्या हमारी मानसिक सोच भी आगे बढ़ रही है? नहीं. नहीं तो चार लोगों के साथ बलात्कार होने के बाद जब लड़की सहारे के लिए अपने घर जाती है तो उसके अपने ही लोग, माँ बाप भाई, उसके मुंह पर दरवाजा बंद कर देते हैं. समाज में शर्मिंदगी के डर की वजह से उसे अपने ही लोग अपनाने के लिए तैयार नहीं होते हैं. उन चार बलात्कारियों को तो सजा मिल गई लेकिन आज उस बेचारी बेगुनाह को किस बात की सजा मिल रही है? उसका अपना घर, अपना परिवार होते हुए भी आज उसका ठिकाना एक आश्रम में है. किस तरह का समाज है, किस तरफ हम आगे बढ़ रहे हैं? जेसन, लेट्स ट्राई दिस गर्ल. शबनम, मैं जानती हूं तुम्हारे साथ क्या भयंकर हादसा हुआ है. मैं ये भी महसूस कर सकती हूं कि एक लड़की के साथ जब ऐसा हादसा होता है तो उसकी हालत क्या होती है, उसके ऊपर क्या गुजरती है. अब तुम्हें ऐसा कुछ करना होगा जिससे तुम मुंह तोड़ जवाब दे पाओ. शबनम, मुंह तोड़ जवाब. जी दीदी. मैं तुम्हें मॉडलिंग के सब तौर तरीके सिखाऊंगी. यू हैव टू डू इट. तानिया, मिस्टर रायन मिर्चंदानी वांट्स टू मीट यू. हाय रायन. Hi. I'm sorry to keep you waiting. No, that's okay. That's okay. I know you must be very busy. Glamorina is just around the corner, right? What a pleasant surprise. Aur bolo, kaise aana hua all of a sudden? To main congratulate karne ke liye aaya hu for this extraordinary effort. Oh, so sweet of you. Thank you so much. Sir, thank you se kaam nahi chalega. Coffee pilao. Suna hai ki tumhare ghar mein coffee bahut achhi banti hai. Yes. Jason, can you get us two cup of coffee, please?
या Tanya, sure. चलिए मैं बना देती हूँ कॉफी. Will you? और बोलो कैसे आना हुआ? मुझे तो नहीं लगता कि सिर्फ कंग्रेचुलेट करने के लिए और कॉफी पीने के लिए तुम यहाँ आए हो. दरअसल Tanya, मैं तुम्हें इनवाइट करने के लिए आया हूँ. इस साल मैंने जो मॉडल सेलेक्ट किए हैं उन्हें इंट्रोड्यूस करने के लिए एक रैंप वॉक ऑर्गेनाइज किया है नेक्स्ट संडे इवनिंग विद कॉकटेल्स एंड डिनर. सो जस्ट केम टू इनवाइट यू फॉर दैट. पर ऐसा क्यों? ग्लैमरीना में तो मॉडल हमेशा उस दिन इंट्रोड्यूस होते हैं. हाँ, पर इस साल कॉम्पिटिटर्स बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं Tanya. ओह, एंड इट्स नॉट अ फेयर गेम नाउडेज, यू नो दैट. कब कौन कितना लालच देकर किसके मॉडल्स को छीन ले आजकल पता नहीं चलता. एंड यू नो माय मॉडल्स आर सिलेक्टेड विद अ ग्रेट डील ऑफ केयर एंड मनी स्पेंट ऑन देम एंड टाइम, यू नो. तो इस तरह का एक छोटा सा फंक्शन करके मैं सेफ हो जाऊंगा. सभी लोगों को पता रहेगा कि ये मॉडल्स मेरे हैं. अब नो दैट्स ओके. सब लोगों को पता रहेगा कि ये मॉडल्स मेरे हैं और फिर कोई भी उनकी तरफ हाथ नहीं बढ़ाएगा. तो बस इसी फंक्शन के लिए तुम्हें इनवाइट करने के लिए आया था पर्सनली. प्लीज कम. ओ थैंक यू Ryan. आई डेफिनेटली कम. कॉफी. वाकई बहुत अच्छी कॉफी है. तो तुम तो बहुत लकी हो. हमारे यहाँ तो काम वाली बाइयाँ नहीं मिलती, तुम्हें इतनी अच्छी बाई मिल गई. वाकई में बहुत अच्छी कॉफी बनाती है. सॉरी Ryan, शबनम मेरी मॉडल है, कोई काम वाली बाई नहीं. एक्चुअली शी इज अ विक्टिम ऑफ ब्रूटल रेप. Wow, that's really great, Tanya. You're really great, you know. हम यहाँ मॉडल्स ढूंढते ढूंढते परेशान हो गए और तुम हो कि हर गली में, कूचे में, छोपड़ पट्टी में कहाँ कहाँ से मॉडल्स उठा रही हो. बहुत अच्छे. So tell me, what's the status? Have you selected all your models? Yeah, मिल जाएंगे. मेहनत जो कर रहे हैं. हाँ, इस देश में भैंसी की कमी थोड़ी है. Anyway, मैं निकलता हूँ. रास्ते में और भी काम है. Oh, by the way, मुझे लगता है कि अब तुम्हें शादी कर लेनी चाहिए. You know, settle down. Thanks, Ryan, for your free advice. लेकिन शादी के कुछ मायने, कुछ ओथ्स होते हैं, वो तुम जानते हो? नहीं, क्या? As simple, I will not fuck other people, but I will fuck you and your life. Yeah, sure. That's a good one. Yeah. I'll check your lead. Yeah, thanks. Bye bye. Oh, hi Tanya. So good to see you. Hi Ryan. Ladies and gentlemen, let me introduce Tanya to you, the diva, the queen of the modeling industry, and we are very privileged to have her with us. Welcome. Thanks. नाम क्या है? मैम तनुजा. तनुजा. तनुजा? यस मैम.
तुम मॉडलिंग करोगी? Say something. Yeah, of course, ma'am. Why not? Okay. कल सुबह मेरे ऑफिस में आकर मिलना, ओके? थैंक यू सो मच मैम, मैं चलूं। थैंक यू रैन। अगर आज की रात मैं इस पार्टी में नहीं आती तो मेरी 7th मॉडल मुझे नहीं मिलती। थैंक्स फॉर द हेल्प। बाय, सी यू, गुड नाइट। बाय मनमित। बाय तानिया। बहुत अच्छा लगा मुझे भी। Pleasure to meet you. Bye, friends. Excuse me, Tanya. Huh? I was hoping ke kal subah mere ghar pe hum log breakfast ke liye mil sakte hain. Breakfast? Kuch bahut zaruri baat karni hai tumse. Okay. Sure. To morning 9 o'clock? Absolutely. Take care. Thanks a lot to you. Bye. Bye. Tanya, मेरी इकलौती बेटी है बलजीत, मॉडल बनना चाहती है, एंड दैट टू अगेंस्ट माई विश। या क्योंकि तुम्हें पता है एग्जैक्टली मॉडलिंग की दुनिया में क्या क्या होता है। खुद तो भरपूर एंजॉय कर लिया, अब जब खुद की बेटी की बारी आई तब पाबंदी। वाह भाई वाह मनमीत, अब उठा है पहाड़ के नीचे। यार मजाक मत करो, मेरी इमेज का सवाल है यार। मेरी बेटी बहुत जिद्दी है, डैड के बाद अब मैं एमएलए बना हूं, और तुम तो जानती हो उनका इमेज कितना क्लीन था। इतने सालों बाद मेरा पॉलिटिकल करियर टेक ऑफ कर रहा है, ऐसे में अगर वो मॉडल बन गई, कुछ गड़बड़ हो गई, मीडिया को पता चल गया, तो मेरी तो नाक कट जाएगी। डोंट वरी मनमीत, एवरीथिंग विल बी ऑल राइट। तुम मेरे बहुत अच्छे दोस्त हो और तुमने हमेशा मेरा साथ दिया है। बलजीत को मेरे पास भेज दो, वो मेरी जिम्मेदारी है। और वो ग्लैमरीना में पार्टिसिपेट करेगी। थैंक यू। तुम शायद जानते हो कि मेरे ग्रुप में जितनी लड़कियां हैं वो ज्यादातर अंडर प्रिविलेज्ड हैं। वो कोई कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने के लायक नहीं है, ना ही वो कंपटीशन के तौर तरीके जानती हैं या उन्हें मालूम है, और उनके पास खर्च करने का पैसा भी नहीं है कंपटीशन जीतने के लिए। मेरी कंपनी कोलैप्स होने के बाद मेरे पास उतना ज़्यादा फंड्स भी नहीं है, जो है एक ड्रीम है, एक चैलेंज है। और बहुत सारी आम लड़कियां हैं जिन्हें मुझे मॉडल बनाना है। और अगर मुझे इन लोगों को मॉडल बनाना है तो इनके साथ मुझे 24 घंटे रहना पड़ेगा, लाइक उनके ग्रूमिंग, खाना, फूड, स्टे, कॉस्ट्यूम्स, पार्लर्स। हाय सुनील, की हाल है? मनमीत बोल रहे हैं। हाँ पाजी, बोलिए, क्या सेवा करूं? यार तेरे से एक फेवर चाहिदा। अगले 5-6 महीनों तक मेरे कुछ गेस्ट तेरे होटल में रहेंगे, खाएंगे पिएंगे, अब बिल तू मुझे पिचवा दियो। थैंक्स अ लॉट सुनील, बाय। और रहा सवाल तुम्हारी लड़कियों की ग्रूमिंग, एक्सेसरीज, ड्रेसेस का, तो वो हमारी तरफ से कर देंगे।
कुछ एनजीओस को भी साथ में जोड़ लेंगे। डोंट वरी तानिया। मनमीत, थैंक यू सो मच। तुम मेरे सच्चे दोस्त हो। हे चीयर अप तानिया। अरे हंसो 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 हंसो। दैट्स अ गुड गर्ल। भेजो, बैठो। कुछ दिनों पहले हमारे एरिया से एक लड़की गुम हो गई थी। उसके माँ बाप बेचारे उसे ढूंढने के लिए दर दर भटक रहे थे। फिर उनकी मुझसे मुलाकात हुई। एमएलए बनने के बाद मैंने सबसे पहला काम यही किया कि उस लड़की को तलाशने के लिए प्रेशर क्रिएट किया। अभी दो दिन पहले ही इंस्पेक्टर ढिंगरा ने उस लड़की को मुंबई के कमाठीपुरा से ढूंढ कर निकाला है। आइए इंस्पेक्टर ढिंगरा। हेलो सर। बहुत बढ़िया काम किया है आपने। थैंक यू सर। ये इंस्पेक्टर ढिंगरा। हेलो। नमस्ते। बैठिए सर। अरे बैठिए बैठिए। थैंक यू सर। बताइए। बस अच्छा चल रहा है सर। वो लड़की कहाँ है? सर वो महिला आश्रम में छोड़ दिए। अच्छा, उसके माँ बाप को खबर कर दी? खबर कर दिया सर, बस दो घंटे में पहुँचते होंगे। और वो तरिंदा कहाँ है जिसने उसे भेज दिया था? सर फिलहाल तो वो फरार है, पर हम बहुत जल्द गिरफ्तार कर लेंगे। गुड। उस लड़की का नाम क्या है? मैडम कनिका सिंह नाम है उसका। अच्छा, क्या मैं उसे मिल सकती हूँ एक बार? श्योर मैम। हाँ अच्छा, तुम बोलो तुम कहाँ से हो? मेरा नाम कनिका सिंह है और मैं केरी बुट्टा गांव भटिंडा से हूँ। आई एम रॉसी फर्नांडिस फ्रॉम मुंबई। सत श्री अकाल जी, मैं परमजीत कौर डड्डो माचा तो आई हूँ। मैं सबनम खान यूपी से। जी मैं मीरा पासवान चंडीगढ़ से हूँ। और जी मेरे घर में ना जॉइंट फैमिली है। Hi guys, this is Baljeet Kaur from Chandigarh. I'm Sami Deema from Chandigarh. Tai ji, Pupa ji, Fufi ji. Hi, this is Jason Johnson from England. Hi guys, I'm Tanuja from Delhi. Jasprit Didi, Lovepreet Bhabi, Manpreet Bhabi, Tony Bablu aur main. Maine Punjabi mein MA kiya ji, private mein. Main Mimi Roy, India se. Achha, India se? To Chak De India kitni bar dekhi ho? Come on, girls, fast, fast. Come on. तुम में से कोई भी आम लड़की नहीं है। तुम सब में कुछ ना कुछ खूबियां तो हैं। और मुझे तो लगता है तुम सब में कुछ ऐसी खास बात है जो तुम में से कोई भी ग्लैमरीना जीत सकती है। और हाँ, इस कंपटीशन में हिस्सा लेने के लिए जो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट यानी कि पहली जरूरत है वो है एक परफेक्ट फिगर यानी कि द परफेक्ट बॉडी। इसलिए तुम लोग तुम सबको बहुत ही मेहनत करनी पड़ेगी। और कल सुबह से हम लोग शुरुआत करेंगे जिम और एक्सरसाइज से, ठीक सुबह 5 बजे। Flossie, get up on this properly. I want to get up on you, baby. You have anything to say? किदा सोने हो? दसो ते सही की करना है? सौरभ भी तुम्हारे लिए ते कुछ भी कर जाऊंगी। क्यों? You're supposed to be on the treadmill, right? I can walk miles with you, darling. Disgusting. आजा मेरे राजा, कहाँ जा रहा है? चल तेरी ना तुतरवा देती हूँ। 11:30 होंगे। इस टाइम पे अपनी ड्यूटी ओवर होती थी। डिनर तो पहले ही हो जाता था 7:30 के करीब। अब तो घर जाके सोने का टाइम था। क्या बात कर रही है यार, इस टाइम तो अपना भरपूर धंधे का टाइम होता था। एक एक कस्टमर की एक एक डिमांड, कम से कम 5-6 मादर चौदों को लेने के बाद सुबह 4 बजे खाना मिलता था। कास्टिंग काउच? हाँ वही। बड़ी खतरनाक चीज होती है वो मिमी, उस पर बैठने पर गांड में चुभती है और अगर ना बैठो तो पिक्चर में काम भी नहीं मिलता।
तू पहुंच कैसे गई वहां? गांव में एक लड़के से प्यार हो गया था, उसका मुंबई में आना जाना था। कहता था कि उसका सोने का बिजनेस है, यानी कि गोल्ड का। ओके। तरह तरह के सपने दिखाए उसने मुझे, तो उसके साथ भागकर मुंबई चली गई। एक नंबर का मादरचोद निकला। मुंबई जाकर बेच दिया उसने कमाटीपुरा की एक कोठी में। सचमुच ही उसका सोने का बिजनेस था, बिस्तर में सोने का। आप मुझे सिखाओगी ये कंप्यूटर? सिखाना तो पड़ेगा, लेकिन उसके लिए पढ़ना लिखना पड़ता है। आप तो बड़ी पढ़ी लिखी हो। हाँ, पढ़ी लिखी तो हूँ, मास कम्युनिकेशन किया है मैंने। नौकरी की तलाश में थी तो सोचा मॉडलिंग में क्यों ना किस्मत आजमा लूं। ज्यादा से ज्यादा प्रोड्यूसर डायरेक्टर चूत पिया से बहन चूत होते हैं। लड़की की भरपूर लेने के बाद भी इस बात की कोई गारंटी नहीं आपको काम मिलेगा। मोहल्ले के चार लड़के थे, 6 महीने पहले से मुझे छेड़ रहे थे। एक दिन मैंने चिल्लाकर लोगों को इकट्ठा कर दिया, बहुत मार पड़ी उन्हें। फिर उन्हें पंचायत में बुलाया गया और उन्हें गांव से निकाल दिया गया। पर ठीक 1 महीने के बाद जब मैं बाजार जा रही थी तो वो मुझे झाड़ के पीछे से छुपके देख रहे थे। उठा लिया मुझे उन लोगों ने वहां से। इट्स ओके। और मुझे एक वीरान सी जगह पर ले जाकर उन चारों के चारों ने बड़ी पहरेमे के साथ मेरा बलात्कार किया। फिर मुझे बहुत मारने की कोशिश की उन्होंने। उन लोगों को लगा कि मैं मर गई हूं क्योंकि मैं बेहोश हो गई थी, तो वो लोग मुझे वहां पे मरा हुआ समझकर छोड़कर चले गए। फिर जब आंखें खुली तो मैं अस्पताल में थी। मैंने उन पुलिस वालों को उन चारों लड़कों के नाम बताए और फिर अपने घर वालों को ढूंढने लगी। फिर मुझे किसी ने बोला कि मेरे घर वाले तो मुझसे मिलना ही नहीं चाहते। रो मत शबनम, रो मत। आप तो बहुत अच्छी दिखती हो, आप जरूर जीत जाओगी। तुम भी तो कितनी ही सुंदर हो, जीत तो तुम भी सकती हो। कल ब्यूटी पार्लर जाने के बाद ना और सुंदर दिखोगी। अरे भैंचोद, उंगली काटेगा क्या? आराम से कर। अच्छा कनिका, बोल। एक बात बता। अगर जेसन तेरा कस्टमर बनकर आता तो तू उससे कितना पैसा लेती? पागल है क्या? अगर वो आता तो मैं उसकी कस्टमर बन जाती। जेसन, डू यू नो हाउ टू क्रिएट अ पर्सन इन हिंदी? या, नमस्कार। वाओ, बट दैट इज व्हेन यू आर ग्रीटिंग अ मैन। व्हेन यू आर ग्रीटिंग अ वुमन यू शुड से बलात्कार मैडम। क्या यार, लॉसी डोंट, ये सब मत सिखाया कर। तानिया को पता चला तो गड़बड़ हो जाएगी। कुछ नहीं होगा यार, मजा आएगा। 3 years नहीं देखी क्या? You mad? So Jason, when teacher comes in today, you greet her by saying "Balatkar madam." She will be very happy that you learned so fast. And when ma'am scolds you, you say this lines. क्या कर रहे हैं दोनों? What do these lines mean? The first line means I am sorry, and the second line means I'm really very sorry. Oh, okay, all right. Good morning, ma'am. Good morning. Sorry, मैं लेट हो गई। Okay. बलात्कार, मैडम। Just shut up. आप मुझे अच्छा लगने लगे। Shut up, Jason. बरसात की रात हो, आप मेरे साथ। किसने सिखाया इसे ये सब? आप लोग पिकनिक पर आते हैं या क्लास में? ये लीजिए बुक और पढ़िए। तुम्हारी तो अलग से क्लास लेती हूँ मैं, जेसन। बरस बरस नाही करी सके, ताको लगे धनी सुरसरी, और गंगा जल है तो जलपा ने नवी साड़ी ते नवे जूते पहने, कड़ी कलाई पर बांधी और आईने में अपनी सूरत देखी, तो मारे खुशी के उसका मुखमंडल एक ही से आप आ जाए। बर्फी खाने के बाद गुड़ खाने का किसका जी चाहता है? ससुराल से मिले हुए रुपए से कुछ बच रहे थे, कुछ मित्रों से उधार ले ली। ही रमा को सारे दांव पेच,
घात मालूम हो गए। ऐसी ऐसी बातें सूझ गई जो आपको ख्वाब में भी ना सूझी होंगी। आज हम लोग पर्सनालिटी डेवलपमेंट क्लास करेंगे, ओके? मिमी आगे आओ और मुझे ये दिखाओ कि बैठ के किसी के साथ कैसे बात करेंगे। ये गलत है मिमी, क्या कर रही हो? लुक एट मी, जस्ट सिट स्ट्रेट, क्रॉस योर लेग्स, इधर आओ। अगर किसी के साथ खड़ी होकर बात करोगी तो कैसे करोगी? और सुनो कनिका, यस टॉक टू मी विद स्माइल, इधर उधर मत देखो, लुक एट मी। आई एम बलजीत। फाइन, ठीक से खड़े हो, स्माइल। इंट्रोडक्शन दो अपनी। हेलो आई एम परमजीत कौर। हेलो आई एम परमजीत कौर। बस इतने जानते हो अपने बारे में? स्माइल। हेलो आई एम परमजीत कौर, आई एम फ्रॉम डड्डू माजरा जी, आई हैव अ जॉइंट फैमिली। हाँ बोलो। सर गुड न्यूज फॉर यू, यहाँ सब कुछ मैसअप है। तान्या अपने मकसद में पिछले एक महीने में अब तक एक कदम भी नहीं बढ़ पाई। उसकी एक भी लड़की अभी तक मॉडल नहीं बन पाई। मोस्ट ऑफ देम आर एब्सोल्युटली जंगलीज। शी इज क्रिएटिंग अ जोक ऑफ हरसेल्फ। एंड क्रूज? कोई क्रू रेडी नहीं है सर, अब तक किसी को कोई कॉन्टेक्ट नहीं किया गया। एक्सेलेंट एक्सेलेंट। सुनो तुम मुझे ऐसी सारी न्यूज देती रहना उधर की, समझ गए ना? यस सर। मुझे देखो और ठीक से ऑब्जर्व करो, ओके? ओके मिमी इट्स योर टर्न, कम। ओके गो। स्टॉप मिमी, ये सर्कस का कैटवॉक नहीं है। मैम सुनो जी, तुमको कदम ऐसे रखना होगा कि ऐसा लगे कि तुम्हारा वॉक ज़िगज़ैग हो रहा है। हाँ, और जब तुम ये फास्ट करोगे तो तुम्हारे बॉडी में एक स्विंग आ जाएगी एंड दैट विल लुक वेरी नाइस। हिप्स ठीक करो बेबी, जस्ट स्टैंड लाइक अ सुपर मॉडल। जस्ट सी, थ्रो योर हिप्स अ लिटिल फॉरवर्ड एंड पुश योर शोल्डर्स बैक एंड डाउन एंड नाउ योर पोस्चर लुक्स गुड। ओके गर्ल्स, कम क्विकली, कम ऑल ऑफ यू, ओपन योर बाथरोब्स। Jason, what's wrong with them? Wow, beautiful. What about the other girls? Come on, girls. Model banne ka pehla move to ye hai ki you should be very proud of your body and not ashamed of it. You should be absolutely very confident. Isn't it so? Yeah, naturally. तो ये इन लड़कियों का समझाओ, इन लड़कियों का क्या हो गया? Look at them. क्या हुआ? Girls, please. तुम लोगों को ये सब inhibitions छोड़ना पड़ेगा. क्यों नहीं समझ रही हो? Come on, open. कैसे कर रही? No. शर्मा रही. No. Jason, what will I do? Girls, please, be smart. मैंने कुछ नहीं किया। Disgusting. Darn it. Girls, I don't have time for all this. Jason, I have just completely lost it. इन लड़कियों से कुछ भी नहीं हो पाएगा। मेरा ये मूवमेंट, मेरा ये फैसला, मेरा ये फैसला गलत था। These are my extraordinaries. जी। पिछले एक महीने में जेसन ने एक अंग्रेज होकर जितनी हिंदी सीखी है ना, उतना भी ये लड़कियां सीख नहीं पाई।
जब देखो इन लड़कियों को मस्ती चढ़ी रहती है। मुझसे और नहीं होगा मैम। Yes, Tanya. I tried a lot too, but they don't understand anything. They just don't have an intention to learn or be disciplined. Just stop it. Okay? Madam. क्या सोचती हो तुम लोग अपने आप को? क्या लास्ट वन मंथ में किसी में कोई डेवलपमेंट है? तुम लोगों को क्या लगता है ग्लैमर रीना में पार्टिसिपेट करना बहुत आसान काम है? एक दिन में सब डिस्क्वालिफाइड हो जाओगी। वन डे ग्लैमर रीना जीतना बहुत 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 दूर की बात है। सिली गर्ल्स। एवरीथिंग वुड बी ऑल राइट तानिया। सब ठीक हो जाएगा। डैम इट। खाक ठीक होगा जेसन, खाक ठीक होगा। एक लड़की में कुछ भी सुधार आया? एनी डेवलपमेंट व्हाटसोएवर? नो। जिसे कुछ भी आता है वो सोचती है कि वो बहुत ओवर कॉन्फिडेंट है, और जिसको कुछ भी नहीं आता है वो सीखना ही नहीं चाहती। हमारे पास सिर्फ 4 months 4 महीने बाकी है जेसन, कैसे ठीक होगा? एंड अबव ऑल जेसन, एक लड़की अभी भी फाइनल होना बाकी है। एंड आई वॉन्ट समबडी रियली नाइस, रियली एक्सलेंट। और हाँ, तुम लोग अगर यहाँ रहना चाहती हो, कुछ करके दिखाना चाहती हो, कुछ सीखना चाहती हो, तो यहाँ पे रह सकती हो। और जो भी यहाँ नहीं रहना चाहती है, जो जाना चाहती है, वो बिल्कुल जा सकती है। अपना बोरिया बिस्तर बांधकर जस्ट गेट लॉस्ट। मुझे नहीं रहना यहाँ, मैं तो कल चली। इतने इंसल्ट आज तक मेरी किसी ने नहीं की। समझती क्या बुढ़ी अपने आप को? मैं भी नहीं रहूंगी यहाँ। पढ़ी लिखी हूँ, नौकरी तो मुझे मिल ही जाएगी। I fuck care about the temple. मेरी तो किस्मत ही खराब है। क्या जरूरत है ये 4 दिन की चांदनी दिखाने की? मेरी तो होटल की नौकरी अच्छी थी यार। पहले पता होता ये सब बातें सुनने को मिलेंगी तो कभी नहीं आती यहाँ पे। मैं थे ऐसी मॉडलिंग करने ली, ना कि अपनी बेइज्जती कराने वास्ते। मैं मानती हूँ पहले मैं रंडी थी, अब नहीं हूँ। पर एक बात तो सही है यार, हम जब से आए हैं पिछले 1 महीने से मस्ती ही तो कर रहे हैं, कुछ सीखा तो है नहीं हमने। तो तू सीखती रहे, हम तो कल सुबह सुबह निकल जाएंगे। जेसन, हमारे पास और भी बहुत सारी लड़कियों के प्रोफाइल्स हैं, उनमें से हम फिर से सिलेक्ट कर लेंगे। जो चले गए उसे बस भूल जाओ, मैं हार नहीं मानूंगी। मैडम, आपसे कोई औरत मिलना चाहती है। ठीक है, भेज दो। राजिया, छी, इस तरह खुद को बर्बाद तो कर ही रही हो, पर उस बेचारे बच्चे का क्या कसूर जो तुम्हारे अंदर पल रहा है? इसे तो अच्छा है कि उसे ऐसे ही मार डालो ना एक बार में। वो तो नहीं कर सकती, कॉम्प्लिकेशंस है। डॉक्टर ने बोला एबॉर्शन नहीं होगा। तो फिर डर क्यों रही हो? उस बच्चे को जन्म दो, प्यार से पालो, बड़ा करो उसे, अपने सपने उससे साकार कर लो। मेरा करियर खत्म हो जाएगा राजिया, मेरा करियर खत्म हो जाएगा। मैं मिस इंडिया में कभी हिस्सा नहीं ले सकूंगी, मेरा करियर खत्म हो जाएगा, मेरा करियर खत्म हो जाएगा। कितनी बार कहा है कि इस बच्चे के बाप का नाम बता दो, मैं जाके बोलूंगी उसको कि अपनी जिम्मेदारी उठाए। वो मैं ये कभी बताऊंगी नहीं कि इसका बाप कौन है। क्यों क्यों नहीं बताओगे तुम? क्योंकि इसमें उसका कोई कसूर नहीं था। मैंने इस
फुल प्रोसेस को इंडल्ज किया था और उसका भी यही करियर है, उसकी भी जिंदगी पड़ी है। मैं अपने स्वार्थ के लिए उसका उसका करियर मैं क्यों बर्बाद करूंगी? माँ बनने के बाद तुम कंपटीशन में भाग नहीं ले सकती क्या? नहीं, माँ बनने के बाद मिस इंडिया में कोई पार्टिसिपेट नहीं कर सकती है। नो, नहीं, तानिया। हाँ राजिया। ये कंपटीशन कब है? नेक्स्ट ईयर जनवरी में। मतलब कि अभी 9 महीने हैं। तुम्हारा तीसरा महीना चल रहा है, हैं? 6 महीने बाद बच्चा बस जन्म ले लेगा, ठीक है ना? तो बच्चे के जन्म लेने के बाद तुम उसे मुझे दे देना। किसी को बताने की जरूरत नहीं कि तुम माँ बनने वाली हो, किसी को बताने की जरूरत नहीं कि बच्चा कहाँ जन्म ले रहा है, किसी को बताने की जरूरत नहीं कि तुम कभी माँ बनी थी। तान्या, तुम कंपटीशन में भाग लोगी और जीतोगी भी। बच्चे को मैं माँ बन के संभाल लूंगी, ये राज हमारे बीच ही रहेगा बस। रासिया, रासिया, रासिया। ब्यूटी कॉन्टेस्ट जीतने के बाद तुम 1 साल के लिए विदेश चली गई सोशल वर्क करने। मैं यहाँ अकेली उस बच्ची के साथ, मेरे पास कोई काम नहीं था, रोजगार का कोई साधन भी नहीं था। फिर मैंने एक अस्पताल में नौकरी कर ली, नर्स की। काम के साथ साथ बच्चे को संभालने में मुझे बहुत मुश्किल हो रही थी, इसलिए बच्चे के साथ एक चिट्ठी और एक फोटोग्राफ रखकर मैंने उसे अनाथालय में छोड़ दिया। पता लगा कि 1 हफ्ते के अंदर ही अंदर उसे किसी NRI कपल ने अडॉप्ट कर लिया था। मैंने अल्लाह का शुक्रिया अदा किया कि चलो अच्छा है, उसकी जिंदगी बन जाएगी। वक्त गुजर गया, 1 साल पहले वो इंडिया आई अपने असली माता पिता को ढूंढने के लिए और मुझ तक पहुंच गई तान्या। मैंने उसे अपनाया और उसे कहा कि मैं ही उसकी असली माँ हूँ, पर उसने DNA टेस्ट करवाया, मेरी चोरी पकड़ी गई। उसके बाद उसने मुझ पे एक पे एक सवाल दागने शुरू कर दिए थे, ऐसे सवाल जिन्हें झेल पाना मेरे लिए बहुत मुश्किल हो गया था। इसलिए थक हार कर मैंने उसे बता ही दिया कि तुम ही उसकी असली माँ हो। रासिया, उनसे अब मेरा कोई वास्ता नहीं रहा, लेकिन उनके हिस्से का वक्त आज भी तनहा गुजरता है। कहाँ है वो? बेटा इधर आना। जानवी, तुम? मैं आपको सिर्फ सॉरी कहने आई हूं। मैंने आपको पिछले साल ही बताया था कि जब मैं 7 साल की थी, एक रोड एक्सीडेंट में मेरे माँ बाप की डेथ हो गई। मेरी दादी ने मुझे पाला। स्टडी के साथ मैंने मॉडलिंग की ट्रेनिंग की शुरुआत कर दी। 18 साल की हुई तो दादी पास्ट हुए।
मैं दुनिया में बिल्कुल अकेली हो गई। लेकिन तभी मुझे पापा के सामान में अपने एडॉप्शन के पेपर्स मिले। तब से मैं बेचैन हो गई अपनी बायोलॉजिकल मदर को ढूंढने के लिए। यहां आकर मैंने सेटल होने का फैसला कर लिया। बर्थ राइट से मुझे सिटीजनशिप मिल गई और फिर मुझे आप मिले। मैं ग्लैम अरीना की उम्मीदवार बन गई। लास्ट पार्टी के दिन मुझे रायन मिला। जानवी, यू आर अ वेरी इंटेलिजेंट गर्ल। अब मुझे ये बताओ कि इस कंपटीशन में हारने का तुम कितना पैसा लोगी? अरे, आप तो कंपटीशन शुरू होने से पहले हार के बैठ गए हो। वेल, यू नो, हमारे जीत के रास्ते में सिर्फ एक ही रुकावट है और वो हो तुम। तुम यहां से चली जाओ, बाकी मैं संभाल लूंगा। हाउ वेल वेल मिस्टर रायन, आई एम हियर टू प्ले अ फेयर गेम। और अगर हिम्मत है तो अपने कॉम्पिटिटर्स को सिखाओ मेरे साथ लड़ने के लिए। नाउ फक ऑफ फ्रॉम माय कार। मैं मेरे बायोलॉजिकल मदर को ढूंढ रही थी। उसमें मुझे यहाँ के प्रेस के लोगों ने बहुत हेल्प किया। ढूंढते ढूंढते मुझे राजिया मिली, पर डीएनए टेस्ट में पता चला कि वो झूठ बोल रही थी। उनको मैंने बहुत प्रेशराइज किया, तो इवेंट के जस्ट पिछले दिन ही मुझे उसने तुम्हारे और मेरे बारे में बताया। और उसने मुझे ये भी बताया कि क्यों आपने मुझे जन्म देते ही छोड़ दिया। ग्लैम अरीना का क्राउन जीतना आपका सपना था, जिसके लिए आपने इतना बड़ा सैक्रिफाइस किया, और आपने क्राउन जीता भी। अगर मैं ग्लैम अरीना जीत जाती हूं, कहीं से भी ये फ्लैश हो गया कि मैं आपकी बायोलॉजिकल डॉटर हूं, तो इतने साल बाद भी आपसे क्राउन छीन लिया जाता, जिसके कारण आपका सोसाइटी में प्रेस्टीज और सम्मान चला जाता। मेरे लिए ग्लैम अरीना जीतना इतना जरूरी नहीं है जितने कि आप जरूरी हैं। आपका सम्मान जरूरी है। That's why I left. But I was keeping a close watch on you. जब मुझे पता चला कि आप डिप्रेशन में आके लंदन चली आई हैं, मैं आपके घर के पास ही रह रही थी। Actually, Jason is my boyfriend. मैंने उसे आपके पास भेजा था। उसी ने मुझे इन्फॉर्म किया कि आप यहाँ पे कंटेस्टेंट्स को लेकर परेशान हैं, तो मैं खुद चली आई, क्योंकि अब मुझे पता चला कि आप मेरी माँ ही नहीं हो। जिस ऑर्फनेज से मुझे अडॉप्ट किया गया था, उसी ऑर्फनेज से आपकी बेटी को भी उसी दिन अडॉप्ट किया गया था। मेरी असली माँ इस दुनिया में नहीं है। मैं तो उन्हें ढूंढते ढूंढते भी ढूंढ नहीं पाई। जिंदगी में जीत हासिल करने के नशे में मैं भूल ही बैठी थी कि मेरी कोई बेटी इस दुनिया में है, वो भी शायद तुम्हारी तरह भटक भटक के मुझे ढूंढ रही होगी। शर्म आनी चाहिए मुझे। मेरे अंदर की दबी हुई माँ और तुम्हारी असली माँ, मेरी एक इच्छा शक्ति की ताकत ने मुझ तक पहुंचाई है तुम्हें। तुम्हारी जैसी एक लड़की को अनाथ बनाकर
मैं ग्लैमरीना के पीछे भाग रही थी। बट नाउ आई हैव गॉट बैक माई ओरिजिन। तुम जो आ गई हो, तैयार हो जाओ, ग्लैमरीना की प्रिपरेशन करना है ना। हम लोग तो सब जा रहे हैं, लेकिन जिम में से म्यूजिक की आवाज आ रही है। कौन बजा रहा है? ओह हाय एवरीवन, आई एम जानवी, तुम्हारे ग्रुप की लास्ट और टेंथ पार्टिसिपेंट। अच्छा हुआ यार तुम लोग आ गए, अकेले अकेले एक्सरसाइज करने में बिल्कुल मजा नहीं आ रहा था। हम लोग यहाँ नहीं रुकेंगे, अगर आपको बेवजह बेइज्जत होना है तो आप यहाँ जिम करते रहिए। अरे बाप रे, इतना गुस्सा? अरे हमारा गुस्सा जायज है ना। किसने की इतनी बेइज्जती कि तुम लोग सब कुछ छोड़ छाड़ के जा रहे हो? तानिया मैडम ने किया। और क्यों किया? अरे बोलो तो, क्यों किया? मानते हैं गलती हमारी थी, हम सब कुछ ठीक से नहीं सीख पाए, लेकिन ऐसा तो नहीं हो सकता था ना, वो और भी तो सिखा सकती थी। देखो जी, सब कुछ बर्दाश्त है, पर जे कोई साड़ी इज्जत पर बात आए ना तो वो बर्दाश्त नहीं होता। ओ जी साड़े पिंड विच साड़ा ना है, रुतबा है, इज्जत है। आप लोग तो थानिया मैम की तारीफ ही किए जा रहे हो। मतलब क्या बोलना चाहती है आप? हम उनके पर बहुत नाराज है। आप लोग मान रहे हो कि उन्होंने आपको सहारा दिया, आपकी जिंदगी की नई शुरुआत करवाई, और ये भी मान रहे हो कि आपकी गलती की वजह से आपको सीख भी नहीं पाए। एक्चुअली तुम लोग तानिया मैम से बहुत प्यार करते हो, और तुम में जो ये हवा है ना, वो अभिमान है, गुस्सा नहीं है। मैंने ही समझने में गलती कर दी। एक सोल्जर होता है ना, अगर उसको अभिमान हो जाए तो वो अपने देश की सुरक्षा अपने दुश्मन के हवाले नहीं करके आता। टीम एक्स्ट्राऑर्डिनरी एक आर्मी है, अगर डांट पड़ती है तो सहो, वो हमारे अच्छे के लिए ही है। चलो गाइस, छोड़ो अपने बैग्स और आ जाओ, एक्सरसाइज करते हैं। कम ऑन गर्ल्स, फॉलो मी। अरे रे, कहाँ जा रहे हो तुम लोग? अपने बैग्स रूम में रखने, अब जहां भी जाएंगे साथ में जाएंगे, ग्लैमरीना की रैंप में। मैं दफ्तर में ही था कि आसमान में बादल छा गए। खुश हुए, विवाह होते ही वो इतनी जल्दी सारे परिवार के साथ मिलजुल गए। जलपा 5 साल में तुम्हारा दिल धड़क रहा होगा, ये न जाने कैसे समझेगी। तो आज की क्लास यहीं खत्म होती है, फिर मिलते हैं। ओके बाय। ओके गर्ल्स, सी यू वेरी सून, आई हैव टू मीट टानिया मैम। ओके बाय बाय। ये जेसन कुछ ज्यादा ही हैंडसम है ना? He is just delicious. खुदा ने हमें सब्र करने की तौकीफ बख्शी है। हुजूर जी, जी भर के तड़पाई है, शिकायत कौन करता है? अपनों तड़फना वड़फना, आज रात हम एक किडनैपिंग करेंगे। I've been kidnapped!
फेंकते हैं पानी को। I love you, Jambi. Will you marry me? I could gauge your mind was full of smoke when you saw the girl's form for me. It's typical women insecurity. Am I right? Yeah, right. I had to do a little acting job. Because women and tax forms have a lot in common. And men love to cheat on them.
सर, यहाँ एक नई लड़की आई है, जानवी। जानवी वापस आ गई? शी इज ब्रिलियंट। और हाँ, आपके लिए गुड न्यूज है, मैंने कुछ वीडियोस कैप्चर किए हैं जो तान्या को इस शो से डिसमिस तो नहीं कर सकते क्योंकि वो पार्टिसिपेंट नहीं है, लेकिन दुनिया में उसकी नाक कटवाने के लिए काफी है। That's excellent. But listen, I need something for which she can be disqualified. Do you understand that? और सुनो, मुझे वीडियो चाहिए कल सुबह मेरे ऑफिस में। हम लोग ज्यादा शोर नहीं करेंगे वरना लेट नाइट पार्टी के लिए पकड़े जाएंगे। ओके ओके। ये गेम हम लोग बोर्डिंग स्कूल में मैट्रन के सो जाने के बाद खेलते थे। इट्स फन एंड एडल्ट, इट्स सिंपल। हम लोग एक मेमोरी गेम खेलेंगे जैसा नॉर्मल मेमोरी गेम होता है, लेकिन इस गेम में कोई आउट नहीं होगा। हाँ? हाँ? जब भी कोई अपनी मेमोरी मिस करेगा तो उसे बिकनी में एक कैट वॉक करके दिखाना होगा। ओके, सो लेट्स स्टार्ट द गेम। अमिताभ बच्चन, अमिताभ बच्चन, सलमान खान, अमिताभ बच्चन, सलमान खान, शाहरुख खान, अमिताभ बच्चन, सलमान खान, शाहरुख खान, अक्षय कुमार, अमिताभ बच्चन, सलमान खान, शाहरुख खान, अक्षय कुमार, आमिर खान, अमिताभ बच्चन, सलमान खान, शाहरुख खान, अक्षय कुमार, आमिर खान, सैफ अली खान, अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान, सलमान खान बेबी, कमान कमान कैटवॉक। Amitabh Bachchan, Shahrukh Khan. No, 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 you're wrong, wrong. Guys, I'm not a part of this game now. No, what? No part of the game? अभी तक तू खेल रहा था। और सुन, तुझे बाथरूम पहन कर आने के लिए कहा था ना? तू क्या समझता है ये पहन कर आएगा तो तेरे कपड़े नहीं खुलवाएंगे? इसको तो और अच्छी तरह निकालेंगे फिर। वाओ, क्या बॉडी है, चल रूम पे चलते हैं। माँ कसम, तन हल्का और मन पवित्र हो जाएगा। ओहो, वेरी नाइस। चल कुड़िए, हुन तेरी वारी आई, चल। ओके ओके ओके, चल यार कर जल्दी। ओके ओके ओके, कम ऑन। अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान, आमिर खान। हो, चलो शुरू हो जाओ। चलो चलो, अरे करना यार, इतना क्या शर्माती है, चल कर। नहीं यार, ये सब मुझसे नहीं होगा। कम ऑन, वी हैव फन। अरे कम ऑन यार, चल। ओह कम ऑन यार, वी ऑल आर सेम, और सबके बीच में सेम ही चीज है। नहीं यार, कम ऑन, मुझसे नहीं होगा ये। यू नो व्हाट, इट्स फन, ट्रस्ट मी। आई एम, यू लुक स्टनिंग इन अ बिकिनी। ओके, now come on, get up, do it. Jump, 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 तू बहुत खूबसूरत है रे शबनम। सेक्सी लेडी ऑन द फ्लोर बेबी। ओके कम ऑन गाइस, इट्स 1 इन द क्लॉक, इट्स मॉर्निंग। यस यस, सब सोते हैं और कल गेम कंटिन्यू करते हैं। वाओ, व्हाट अ ब्यूटीफुल फिगर यू हैव, फिगर यू हैव, फिगर यू हैव, यू शुड नॉट हाइड इट, शुड नॉट हाइड इट, यू लुक स्टनिंग इन अ बिकिनी, स्टनिंग इन अ बिकिनी, नाउ कम ऑन गेट अप, डू इट, कम ऑन गेट अप, डू इट। तू बहुत खूबसूरत है रे शबनम, सेक्सी लेडी ऑन द फ्लोर बेबी। यू शुड नॉट हाइड इट, शुड नॉट हाइड इट, यू लुक स्टनिंग इन अ बिकिनी, स्टनिंग इन अ बिकिनी, नाउ कम ऑन गेट अप, डू इट, कम ऑन गेट अप। तू बहुत खूबसूरत है रे शबनम। Oh,
कुछ भी नहीं हासिल होगी मंजिल सभी जो ठान ले हमको है पूरा यकीन खुद को अगर हम खुद से ही पहचान ले हर सोच पूरी कर जाएंगे हर ख्वाब सच कर दिखाएंगे जा रही हो मैं कपड़े बदलने जा रही हूँ ओ अच्छा सुनो मैं अपने रूम में अपना मोबाइल भूल आई हूँ ओके ले आओगी प्लीज थैंक्स ओके मैम योर फोन कैरी ऑन हाय तानिया मनमीत हाउ इज एवरीथिंग गुड हे गर्ल्स हाय तुम आ गए हो बहुत अच्छा क्या यू नो आई वाज अबाउट टू कॉल यू व्हाई एनीथिंग अर्जेंट वेरी वेरी अर्जेंट क्या हुआ हाँ हाँ बोलो एक्चुअली मुझे इस बार के जजेस के साथ मुझे मिलना है और वो भी तुम्हारे घर पे यू मीन यू वांट टू मैनिपुलेट द जजेस डोंट यू बट दिस इज नॉट अ फेयर गेम आई नो ग्लैमरीना बहुत ही फेयर एंड प्रॉपर गेम था
लेकिन अब नहीं है मनमीत। पिछले साल रायन ने ग्लैमरीना जीतने के लिए क्या क्या तरीके अपनाए, तुम इमेजिन नहीं कर सकोगे। यू नो, ही टैम्पर्ड विद द कॉस्ट्यूम्स और मेरे 5 मॉडल्स को स्टेज पर नंगा कर दिया। लेकिन इस बार मैं भी उसे नहीं छोड़ूंगी। और एवरीथिंग इज फेयर इन लव एंड वॉर, डोंट यू थिंक सो? और तुम्हें क्या लगता है, इस बार वो ऐसे ही छोड़ देगा, कुछ अनफेयर तरीके नहीं अपनाएगा? लेकिन तुम्हारे पास तो ताकत है, पावर, एंड पावर इज ऑलवेज पावरफुल देन मनी। मनमीत, नो तान्या, आई कैन नॉट डू दिस, मैं नहीं कर पाऊंगा। इट्स ओके मनमीत, नो प्रॉब्लम। तुम्हारे अलावा मेरा कोई दोस्त नहीं है। हमारे दोस्ती को बरकरार रखना। Yes, of course. मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा। एक बात कहूं? You know, we spent lot of money buying new clothes. Oh yeah. But sometimes the best moments of life are spent without clothes. That's so true. तुम्हें याद है मनमीत, कई साल पहले हम हमारी दोस्ती की हद पार कर चुके थे। हाँ, कैसे भूल सकता हूँ मैं तानिया। अगर तुम्हें बुरा ना लगे तो एक दिल की बात कहूं। बड़ी राहत के दिन थे तेरी पहचान से पहले। इसे देख रहे हो जानवी, यही है हमारी दोस्ती की आगे बढ़ जाने का नतीजा। तुम्हारा मतलब है कि? मुबारक हो मनमीत, इस बार ग्लैमरीना में तुम्हारी दोनों बेटियां एक साथ पार्टिसिपेट कर रही हैं। I mean, Tanya? Don't worry. मैंने इस राज को आज तक किसी को नहीं बताया और किसी को बताऊंगी भी नहीं। हेलो सर, मैं बोल रही हूँ। हाँ बोलो। सर, यहाँ क्रूज फाइनल हो गए हैं, सब लोग फैशन टेक्नोलॉजी के स्टूडेंट्स हैं। आपकी क्रूज के कंपैरिजन में कुछ भी नहीं है। ड्रेसेस, एक्सेसरीज, मेकअप सब फाइनल हो चुके हैं और एमएलए मनमीत सिंह ने ये सब स्पॉन्सर करके दिया है। ओ, तो एमएलए साहब अब जनसेवा छोड़कर नारी सेवा में जुट गए हैं। जय हो नेताजी की, जय हो। हाय मिस्टर रायन, हाउ आर यू? गुड सर, गुड, वेरी गुड।
Meet my girl, Rose. Hi, Rose. कैसी हो? I'm fine, sir. बैठी बैठी. आओ, बैठो. तुम जानती हो? He is India's most generous नेता. Yeah? Remember that? अरे नहीं भाई, मैं कोई नेता वेता नहीं हूँ. मैं तो एक किसान हूँ, किसान. गांव में थोड़ी सी जमीन है, बस उससे अपना पेट पल जाता है. तब तो I must call you a cultural agriculturist. Cultural agriculturist? मतलब? मतलब ये कि आप तो नॉर्थ इंडिया के कल्चरल सीन यानी के ग्लैमरीना पे छाए हुए हैं सर. हाँ. Extraordinary के main but hidden sponsor, right? You're right, Mr. Ra. अगर मेरी वजह से कुछ नारियों का भला हो जाता है तो इसमें बुराई क्या है? अरे सर, तो फिर थोड़ी सी मदद मेरी भी कीजिए ना. क्या? ये ग्लैमरीना में गलत लोगों की संगत छोड़ दीजिए आप. माफ कीजिए, आपको शायद सुनने में अच्छा ना लगे, पर आपकी जेनरोसिटी बहुत गलत डायरेक्शन में जा रही है सर. नाम है आपका, क्यों बदनाम होना चाहते हैं? और सर, ये गरीब लड़कियों को आप जानते नहीं है, बहुत ही जिद्दी होती हैं. किसी ने जाकर आप पे केस लगा दिया ना तो. नहीं, मेरा मतलब कि देखिए, मुझे तो बहुत बुरा लगेगा, साफ बात है, क्योंकि मैं जानता हूं कि आप कितने अच्छे इंसान हैं. खैर छोड़िए ये सब आड़ी तिरछी बातें, सीधी बात कर लेते हैं सर. हाँ बोलिए ना. एक्स्ट्रॉर्डिनरी से अपना हाथ खींच लीजिए सर. वोट और नोट दोनों मिलेंगे. मुझे इन दोनों चीजों की जरूरत नहीं है. ये दोनों चीजें मेरे स्वर्गवासी पिताजी मुझे देकर गए हैं. अगर मुझे किसी चीज की जरूरत है तो वो है सही वजह, जिसके लिए मैं अपनी नोट और वोट की पावर का इस्तेमाल कर सकूं. हेलो. हेलो जानवी. हू इज दिस? ओ, तो तुमने अब मेरा नंबर भी डिलीट कर दिया. मैं किसी एरे गैरे के और सस्ते नंबर्स अपने मोबाइल में नहीं रखती. कौन बोल रहा है? राइन हियर, स्वीटहार्ट. ओ या, टेल मी. ऑफिस आ जाओ, कुछ बात करनी है तुमसे. आपकी हर बात पिछले साल मेरी कार में ही खत्म हो गई थी. कोई बात नहीं, तो इस साल हम तुम्हें एक नया ऑफर दे देंगे. प्रॉब्लम क्या है? कम एंड हैव अ कॉफी विद मी प्लीज. हेलो जानवी. Hi, Ryan. Good to see you. Welcome to my office. Sit. तो बताओ क्या लोगी? चाय या ठंडा? फोन पर जो कॉफी पिलाने की बात कर रहे थे, वो किसी और को पिला दी क्या? Oh, God, my forgetful mind. Just give me a moment. दो कॉफी भेजना. हाँ. तो जब तक कॉफी आती है तब तक हम लोग अपना काम खत्म कर लेते हैं. हाँ. तो बताओ कितने का बना तू? अरे कहाँ खो गई तुम? कितने का बना दूं? मतलब? जानवी, जैसे तुम पिछली बार गायब हुई थी, इस बार ग्लैमरीना से गायब होने का तुम कितना लोगी? What's your expectation? That's what I want to know. पिछले साल मेरी कुछ मजबूरी थी मिस्टर रायन, आपके कहने पे नहीं गायब हुई थी.
और इस बार मैं पार्टिसिपेट करके रहूंगी, कहीं नहीं जाऊंगी। जानवी, तुम जाओगी और मेरे कहने से जाओगी, और जानती हो क्यों? क्योंकि मैं तुम्हारी मजबूरी जानता हूं। क्या कहना चाहते हो आप? तुम समझती क्या हो अपने आप को? What do you think you are? तुम हो क्या चीज? फाइनल्स के बाद बात करेंगे मिस्टर रायन, तब इस नाचीज को याद करना। और वैसे भी मुझे हिचकियां आए बहुत जमाने हो गए। मैं ग्लैमरीना जीतूंगी और यहां से चली जाऊंगी, और आपका ये चेक और अपनी ईगो अपनी पॉकेट में रखना। एनीवेज, मैं जिस काम के लिए आई थी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ने कुछ गिने चुने लोगों को एमएलए मनमीत जी के बंगले पे एक खास प्रोग्राम के लिए इनवाइट किया है। मैडम तानिया की तरफ से मैं आपको इनवाइट करने आई हूँ। वहाँ पे मैडम अपने कुछ मॉडल्स को इंट्रोड्यूस करेंगी, आना ज़रूर, प्लीज़ कम। Yes, of course. I will come. Sure. After all, it's Tanya's invitation. How can I say no? I'll come. Okay. Thank you so much. अरे पर कॉफी तो पीती जाओ, अभी कॉफी नहीं आई। आपके यहाँ कॉफी कुछ ज्यादा ही लेट पहुंचती है, फिर कभी पी लेंगे। मैम, who has given you these flowers? किसी ने दिया होगा मेरे बर्थडे पर, नाइस फ्लावर। नहीं मैम, मैंने ऐसे सेम फ्लावर्स रायन के ऑफिस में देखे हैं। क्या? आई कैन स्निफ समथिंग फिशी। व्हाट आर यू सेइंग? यस मैम, पहले मुझे इन फ्लावर्स को चेक करना पड़ेगा। Hidden camera. What? Jason, we really need to find out the black sheep. I know. देखो, तुम्हें और बलजीत को छोड़के इस ग्रुप में 8 लड़कियां बचती हैं, और उनमें से मिमी और कनिका दोनों इंट्रोडक्शन प्रोग्राम में नहीं आएंगी। मिमी की मम्मी की तबीयत खराब है, इसलिए वो नहीं आ पाएगी, और कनिका को दिल्ली हाई कोर्ट में अपीयर होना है कल्प्रिट को आइडेंटिफाई करने के लिए। तुम दोनों जाके उन सब की बैग सर्च करो, ढूंढो, जस्ट फाइंड आउट कि इस कैमरा का रिसेप्टर किसके बैग में है। ये
मैं सोच रही हूँ आखिर कहाँ पे छुपाया होगा वो रिसेप्टर। मैं भी तो यही सोच रही हूँ यार, बट यू नो वॉट, जिसने भी छुपाया होगा और जहाँ पर भी छुपाया होगा, बड़ा खतरनाक छुपाया होगा। हाय हाय हाय, सच अ ग्रेट इवनिंग यार। हाय, तुम लोग क्यों नहीं आए? तेरा तो सर दर्द था, तू क्यों नहीं आई? I was also feeling low, yeah. Oh. पता है हम लोगों ने कितना मस्त मजा किया? बहुत मजा किया। Great, yeah. अच्छी पार्टी थी। अच्छा सुन, क्या मैं तेरा वॉशरूम यूज कर सकती हूँ? हाँ हाँ, यू कैन। और सुन, बराबर से फ्लश करना। Oh, shut up. ये क्या शो था? शो नहीं, बकवास था। स्टेज तो ऐसा लग रहा था जैसे कोई शादी का मंडप, जैसे कोई भोजपुरी फिल्म का सेट। बिल्कुल सच का, सच में ऐसा लग रहा था रायन मानो तानिया खुद भरे बाजार अपनी बेइज्जती कर रही है। हाँ वो सब तो ठीक है, शायद उसके पास उतना पैसा नहीं होगा जितना हमारे पास है, इसलिए अफोर्ड नहीं कर सकी। बट देयर इज वन पॉइंट दैट ऑल ऑफ यू हैव फेल्ड टू रजिस्टर, और वो है उन लड़कियों का कॉन्फिडेंस। बहुत गजब का कॉन्फिडेंस था उनमें, बहुत गजब का परफॉर्म किया उन्होंने। इनफैक्ट वी हैव टू डू समथिंग, लेट मी कॉल माई गर्ल नाउ, आई एम श्योर शी कैन सजेस्ट समथिंग। हेलो सानवी। हेलो या हाय। हेलो, आवाज नहीं आ रही। हेलो हेलो सानवी, कैन यू हियर मी? डैम, नायक का फोन था। बॉयफ्रेंड है क्या? ये बता रहा है, बता रहा, बॉयफ्रेंड है, बॉयफ्रेंड है तेरा? बॉयफ्रेंड है, कैसा दिखता है? बोलना बोलना, है क्या? बता ना, बता ना, बॉयफ्रेंड है। बोल बोल, इतना शर्मा क्यों रही है? अभी तो मिली हूँ, अच्छा लगता है मुझे। I don't know about the future. Hato, I'm leaving. Manmeet? Poonam ki raat mein aaj bhi chandni chalakti hai. Come tomorrow at my home at 11 p.m. Okay, I understand. Poonam Sharma, ex Miss World, Chandni Agarwal, ex Miss Universe, judges. Thanks, Manmeet. Lekin teesra kaun hai? The one and only Aditya Srivastav. Well, Tanya ke man mein definitely abhi bhi flashback hi chal raha hoga, nahi? Ye 1-1 crore tum sab ke liye. Aur Aditya, event ke baad 1-1 crore tum sab ke ghar aur pahunch jayega. वैसे पैसे की खुशबू सारी दुश्मनी भुला देती है। हमारा कोऑपरेशन तुम्हारे साथ है। आफ्टर ऑल इट्स हार्ड अर्न मनी। इसलिए अगले साल मैं ग्लैमरीना का प्रेसिडेंट बनूंगा, और मैं चाहता हूं कि आप तीनों मेरी एडवाइजरी कोर कमेटी में हों, इफ यू डोंट माइंड।
और हाँ, ये बात एकदम कॉन्फिडेंशियल रहनी चाहिए। ओह या, डोंट वरी अबाउट दैट, इट विल ऑल बी कॉन्फिडेंशियल। अगले साल की कोर कमिटी में हम चाहते हैं कि तानिया भी हो। मैं? और इसके लिए जरूरी है कि तानिया और उसके मॉडल्स इस साल ग्लैमरीना जीतें एट एनी कॉस्ट। इस विसिटी को संभाल के रखो, इसमें तानिया की जिंदगी का बहुत बड़ा राज छिपा है। फाइनल्स के दिन जब मैं इशारा करूं तो इस वीसीडी को कॉन्सोल प्लेयर में ले जाकर प्ले कर देना, और इस काम के लिए कॉन्सोल ऑपरेटर जितना भी पैसा मांगता है गिव इट टू हिम। ओके, सो हियर स्टार्ट्स दिस ईयर द मोस्ट अवेटेड ब्यूटी पेजेंट इवेंट ग्लैमरीना। ऑल द ब्यूटी गुरुज आर हियर विद देयर मॉडल्स पार्टिसिपेटिंग इन द इवेंट। The most awaited hour for our finalists, the strong contenders, Mr. Rai Mirchandani and Tanya. A big round of applause for them as Ryan's model take over the ramp for the first round, in which they are appearing in salwar kameez. Salwar kameez for the first round. A very traditional and Indian look. Ryan's models
in swimsuits and bikinis in the fourth round. Ooh, it's hot, it's spicy. In competition in the fourth round, and it's steaming. Bikinis again. Excellently choreographed. Tonight we have our three final contestants. So let's see who our finalists are. The first finalist is very pretty Miss Meera. The second very stunning, very talented contestant is Miss Sanvi. Ooh. Hey guys, last but not the least is Miss Janvi.
The last interesting round still left. That is the question and the answer session by your very own and lovely judges. अगर आपको ख्याति और धन राशि में से किसी एक को चूज करना हो तो आप किसे चूज करोगे और क्यों? मैं ख्याति चुनूंगी क्योंकि ख्याति किसी भी धन राशि से खरीदी नहीं जा सकती. Wow, what an amazing answer, Meera. How to describe the color yellow to a blind man since birth? Physically, we cannot describe the color yellow to a blind person since birth. But we do trust and believe on them that they have an extraordinary ability in sensing the things. The yellow color is of the natural color, the natural light, which represents the warmth, splendor, and hospitality. And it would be the clear definition and description of the yellow color to a blind person. Thank you. Thanks. Wow, amazing answer, Sanvi. What is your opinion about premarital sex? Sex can be incredible, depending on many variables. But having sex with someone to whom you are not married might leave you feeling guilty and regretful. But if you claim that you own your body, you may do what is at the best of your interest. Ooh la la, Janvi, quite an answer. So who will be the winner tonight? Let's see what's the decision of the judges. To crown the winner, may I please call up on stage Honorable MLA of this area, Mr. Manmeet Singh. Namaskar. Wow, a Namaskar. Big round of applause for Mr. Namaskar. Manmeet Singh. Oh, looks My like pleasure. It was a really tough competition. So, the second runner-up is Miss Meera. Amazing! And the first runner-up is... Yes, Miss Janvi! Janvi, please come forward. Wow! Come on, guys! And now, may I announce the winner? Miss Sanvi! What a proud moment! Applause, guys, applause! Thank you. Thank you. Congratulations, girls. And now, ladies and gentlemen, I would like to call upon stage the most beautiful, gorgeous woman of substance. Please welcome the one and only Tanya Malhotra. Thank you. Thank you so much, my audience, my jury, all my friends, and everybody, for it makes so very hard to make this Glamrina a super success. And of course, my girls, who were only mere girls, and today they have become extraordinary. I'm so happy. And to top the list, I want to thank, from the core of my heart, my very dear friend, Manmeet, without whose support, this contest wouldn't have been possible. And definitely I would like to thank somebody else. The most important, Mr. Narayan Mirchandani, my competitor. Alas,
Ryan Mirchandani. But actually, you have given me this big challenge. I'm so happy, Ryan. And definitely somebody needs a very special mention. I just want to call up on stage Mr. Jason. Please come on stage. Without his support, without his constant guidance and his love and affection, Glamorina wouldn't have been possible. When everyone is here today, I just want to make a confession. Janvi, this is Janvi. मेरी भी एक छोटी सी बच्ची थी. She is my biological child. 18 साल पहले उस बच्ची को मैंने जन्म दिया था. और उसके बाद मैंने उसको अनाथ आश्रम में डाल दिया था, क्योंकि तब मैं ग्लैमरीना की उम्मीदवार थी. मुझे लगा मां होने का गुनाह अगर किसी को पता चल गया तो ग्लैमरीना कॉन्टेस्ट में मैं डिस्क्वालिफाइड हो जाऊंगी. मैं इस राज को किसी को नहीं बता पाई, क्योंकि इस डर से कि अगर मैं बताती तो फिर इसी गुनाह की वजह से मेरा वो क्राउन कभी भी मुझसे छीन लिया जाता. लेकिन आज मुझे किसी बात का डर नहीं है, क्योंकि आज मैं साबित कर चुकी हूं कि एक मां होने के बावजूद भी मैं मिस ग्लैमरीना के काबिल हूं. मेरे मन में एक सवाल है, एक कंटेस्टेंट की काबिलियत उसके वर्जिनिटी से तोलमोल की जाती है. मैं ग्लैमरीना की कमेटी से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूं. मेरा ये क्राउन प्लीज आप लोग मुझसे ले लीजिए, क्योंकि मेरे सर पे आज जिस सम्मान का ताज है वो मेरे लिए बहुत ज्यादा मायने रखता है. क्योंकि आज आप सबके सामने मैं अपने मातृत्व का सम्मान स्वीकार कर पाई, और ये हिम्मत देने के लिए आज जिसको मैं दाद देना चाहती हूं वो और कोई नहीं, जानवी है. इस लड़की ने मुझे बहुत हिम्मत दी, बहुत. हेलो सानवी, सानवी, आई होप यू आर नॉट गोइंग टू गेट कैरिड अवे बाय दिस विक्ट्री. ऑलराइट, मुझे वो सीडीज चाहिए जिसमें तुमने तानिया के कंस्पिरेसीज कैप्चर की थी. डोंट फॉरगेट यू आर स्टिल वर्किंग फॉर मी. मुझे वो सीडीज चाहिए. हेलो, मैं तुम्हारे बाप की नौकर नहीं हूँ जो तुम मुझसे इस तरह से बात कर रहे हो. How dare you talk to me like this, you bitch? Don't forget, I can ruin your entire life. अच्छा, अब सुनो और वेरी केयरफुली सुनो. जिस फूल में रिमोट कंट्रोल कैमरा सेट करके तान्या के कमरे में लगाया था, वैसे ही सेम फूल में कैमरा तुम्हारे ऑफिस के खास रूम में रखा था. All your plans with your colleagues. Judges को ब्राइब देने की कोशिश, जानवी को ब्राइब देने की कोशिश, सबके वीडियोस मेरे पास हैं. अगर मेरा दिमाग खिसका ना तो ये सब मैं चैनल वालों को भेज दूंगी. मुझे टाइम नहीं लगेगा. So don't act funny and be a good child.
मैंने सारा सच कबूल कर लिया है मैडम। मैं अपनी इस गलती की वजह से बहुत शर्मिंदा हूँ। ऐसा हो जाता है सानवी, इट्स ओके। कभी कभी हमसे भी गलती हो जाती है। ये रहे तुम्हारे कॉन्ट्रैक्ट पेपर्स, इसे अच्छे से पढ़ लो, कल सुबह हम बात करेंगे। थैंक यू मैडम। मैम ये वो पेन ड्राइव लीजिए, इस पेन ड्राइव में रायन की सारी करतूतें हैं, तो ये आपके काम आएंगी। इसकी कोई जरूरत नहीं है मुझे। मेरी लड़ाई मैं खुद लड़ सकती हूँ।